गाइस, तो आप देख रहे हैं वे 26SS। तो आज हम करने जा रहे हैं मैगी ईटिंग चैलेंज। तो चलिए मैगी ईटिंग चैलेंज को स्टार्ट करते हैं। तो जो सबसे पहले खाएगा वो जीत जाएगा, जो सबसे आखिर में खाएगा उसे टमाटर खाना पड़ेगा, वो भी कच्चा टमाटर खाना पड़ेगा। चलिए ईटिंग चैलेंज मैगी ईटिंग चैलेंज को स्टार्ट करते हैं। आतिश, क्या आप रेडी हैं? तो चलिए ईटिंग चैलेंज को स्टार्ट करते हैं। 3, 2, 1 स्टार्ट। मैगी बहुत गर्म है, इसलिए हम थोड़ी आस्ता आस्ता खा रहे हैं। देख सकते हैं मैगी बहुत गर्म है। ये ईटिंग चैलेंज में नहीं जीता क्योंकि अभी कोल्ड ड्रिंक बाकी है। तो ईटिंग चैलेंज में जीत चुका हूँ, अभी मुझसे हार चुके हैं। इस बार उन्होंने मैगी बहुत आस्था खाई थी, तो इसके लिए क्या खाना पड़ेगा इनको? कच्चा टमाटर। Naughty America. चलो मैं आपको एक रहम कर देता हूँ, आधा दे देता हूँ। चलो जाओ जी ले बेटा। Huh?